सो दोस्तों ऐसी कॉमेडी आप कभी नहीं देखे होंगे। चलिए वीडियो को देखते हैं। काम काम काम, पूरे दिन घर का काम ही करते रहो। पहले बच्चों का करो, फिर इन भैंसों का करो, फिर घर का खाना बनाओ। और ये आदमी या तो बैठा रहेगा या कहीं घूमने चला जाएगा। मैं तो काम करते करते ही मर जाऊंगी। अरे जब देखो तू घर में बकबक करती रहती है, कभी शांत भी रह लिया कर। जैसे बेबी को बेस पसंद है, फौजी को देश पसंद है, वैसे ही मुझे तुम्हारे साथ कलेश पसंद है। कलेश के बिना न रह सकती मैं। अरे कर ले तुझे जो करना है।